नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर M.K. गुप्ता, सीनियर चेस्ट फिजिशियन, आंच एलर्जी अस्थमान चेस्ट हॉस्पिटल दुर्गापुरा से। आज हम चर्चा करेंगे खांसी के प्रकार और उनसे जुड़ी हुई बीमारियों के बारे में। खांसी दो तरह से होती है, एक ड्राई कफ होती है, एक वेट कफ यानी बलगम वाली खांसी। अब हम जानना चाहेंगे कि खांसी किस तरह से बीमारियों के साथ जुड़ी हुई है। देखिए, एक खांसी होती है जिसमें मरीज को बार बार छींकें आती है, नाक से पानी आना, आंखों में खुजली होना, गला खराब रहना, सांस की तकलीफ रहना और बहुत लंबे समय तक खांसी होती है, जो कि साथ के समय में या ठंड के समय में बढ़ जाती है। अगर इस तरह के सिम्टम्स के साथ में खांसी है तो हम उसे एलर्जी खांसी कह सकते हैं, यानी किसी न किसी एलर्जी से वो खांसी हो रही है। इसी तरह से अगर मरीज को खांसी के साथ साथ बार बार बुखार आ रहा है, उसका वजन कम हो रहा है, उसकी भूख कम हो रही है, इस तरह की खांसी के जो सिम्टम है वो इन्फेक्शन से जुड़े होते हैं, यानी इन्फेक्टिव खांसी। इन्फेक्शन का मतलब वो वायरल भी हो सकता है, वो बैक्टीरिया भी हो सकता है, वो टीबी भी हो सकती है और वो फंगल इन्फेक्शन भी हो सकता है। तीसरे तरह का जो कारण है खांसी का वो है फेफड़ों का कैंसर। अगर फेफड़ों में कैंसर है तब भी खांसी बहुत लंबे समय तक चलती है, लेकिन साथ में छाती में दर्द होगा और उसका वजन भी कम होगा और अधिकतर ओल्ड एज में होती है। इसी तरह से चौथा हम कारण लें खांसी का तो फेफड़ों में पानी भर जाना। अगर किसी के फेफड़ों में, जिसको प्लूरल स्पेस कहते हैं, झिल्ली में अगर पानी भर जाएगा तब भी उस व्यक्ति को बार बार खांसी होगी, छाती में दर्द होगा, लेटने पे दर्द होगा, उसका वजन कम होगा और बुखार आ सकता है। तो इस तरह से खांसी कई तरह की बीमारियों के साथ जुड़ी हुई है। तो हमें खांसी को इग्नोर नहीं करना चाहिए। हमारी खांसी का उचित कारण, उसका उचित निदान और डायग्नोसिस करके ही उसका इलाज कराना चाहिए, ताकि वो खांसी आगे जाके बड़ी बीमारी का रूप ना ले। तो आज मैं आपको यही बताना चाहता हूं कि खांसी को पहचानें, उसका जांच कराएं और उसका उचित इलाज लें। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको खांसी से संबंधित कोई भी जानकारी या कोई भी सवाल है आपके, तो आप मेरे को फेसबुक पे कमेंट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और हमारी टीम आपको प्रॉपर रिप्लाई करेगी। अगर आप हमारी टीम से या हमारी स्पेशलिस्ट से दिखाना चाहते हैं, परामर्श लेना चाहते हैं, तो आप आंच हॉस्पिटल दुर्गा में पे आके परामर्श ले सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।